الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ کرام, ذکر چل رہا تھا کہ کس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہر حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع اور پیروی کرنے والے تھے, اور اگر کسی موقع سے کسی سے تھوڑی سی لغزش ہو گئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ گیا, اور اس کے بعد اگر کسی نے اس کی یاد دہانی کرائی کہ آپ اللہ کے رسول کی سنت سے ہٹ رہے ہیں یا ہٹ گئے ہیں, تو وہ صحابی رسول اپنی رائے, اپنے اجتہاد سے اور اپنی بات سے رجوع کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کیا کرتا تھا, اس کو اپنایا کرتا تھا. یہی فارمولا اور یہی اصول اور یہی قانون ہمارے لیے بھی ہے, آپ کے لیے بھی ہے, اور قیامت تک جتنے بھی لوگ آئیں گے ان کے لیے ہی یہی فارمولا, یہی اصول ہے اور یہی ضابطہ ہے کہ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح سنت مل جائے اور دوسری طرف کسی عالم دین کا اجتہاد ہو, کسی امام کی رائے ہو, کسی صحابی کا قول ہو, تو ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا چاہیے. جس طریقے سے ہمارے اور آپ کے درمیان دینی مسائل میں اختلافات ہوتے ہیں, ہو جایا کرتے ہیں, اور یہ اختلاف ہونا کوئی نئی چیز نہیں ہے, نئی بات نہیں ہے, فطری چیز ہے. صحابہ کے درمیان بھی دینی مسائل میں اختلاف ہوا کرتا تھا, تو وہ لوگ اپنے ان اختلافی مسائل کو کیسے حل کیا کرتے تھے, اس کا طریقہ کار کیا تھا, آج آپ سے اسی سلسلے میں انشاءاللہ گفتگو ہوگی کہ صحابہ کے درمیان اگر کسی دینی مسئلے میں اختلاف ہو گیا تو انہوں نے اس اختلاف کو کیسے ختم کیا ہے, اس کو کیسے حل کیا ہے. میرے سامنے ایک حادثہ ہے, ایک واقعہ ہے, اور امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب موطا کے اندر اس کو ذکر کیا ہے, صحیح بخاری کے اندر بھی ہے, صحیح مسلم کے اندر بھی یہ حادثہ ہے, اور احادیث کی دیگر کتابوں کے اندر بھی یہ حادثہ ذکر کیا گیا ہے. حادثہ کیا ہے, عبداللہ ابن حنین
बयान करते हैं, कहते हैं कि अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु और एक दूसरे सहाबी हैं मिसवर इब्ने मखरमा, इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफ हो गया। किस सिलसिले में इख्तिलाफ हुआ कि हालत एहराम में अगर कोई शख्स गुस्ल करता है तो वो अपना सर धोएगा या नहीं धोएगा, सर के बालों को वो हरकत दे सकता है या नहीं दे सकता है, इसलिए कि हालत एहराम में बालों को तोड़ना, बालों को नोचना, बालों को तराशना ये मना है, आप नहीं कर सकते एहराम में दाखिल होने के बाद। तो अब ये मसला था कि अगर किसी शख्स को गुस्ल की हाजत जरूरत होती है और गुस्ल करना चाहता है तो अब वो अपने सर को धोएगा या नहीं धोएगा, बालों को हरकत देगा या नहीं देगा, इस मसले में इख्तिलाफ हो गया। अब्दुल्लाह इब्ने हुनैन कहते हैं कि अन्ना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास व मखरमा, इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफ हो गया। लिहाजा और ये इख्तिलाफ का कहां हुआ है उसकी जगह भी बाद रिवायात में मजकूर है कि इख्तिलाफ कहां हुआ था। एक मकाम है जिसको अबवा का नाम दिया जाता है, मक्के और मदीने के दरमियान एक बस्ती है, वहां पर इस मसले में इख्तिलाफ हुआ। फकाल अब्दुल्लाह यगसिलुल मुहरिम रासहु, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने कहा कि मुहरिम अगर गुस्ल करता है तो ऐसी सूरत में वो सर के बाल धोएगा। वकाल अल मिसवर इब्न मखरमा ला यगसिलुल मुहरिम रासहु, और जो दूसरे साहिब हैं उन्होंने कहा कि मुहरिम अपने सर को नहीं धोएगा। इख्तलाफ हो गया। काला फारसलनी अब्दुल्लाह इब्न अब्बास इला अबी अय्यूब अल अंसारी, लिहाजा कहते हैं अब्दुल्लाह इब्ने हुनैन, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मुझे अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास भेजा इस मसले के ताल्लुक से कि उनसे पूछ कर आओ कि सही बात क्या है। फवजदतुहु यगतसिलु बैनल क़र्नैन, तो अब्दुल्लाह इब्ने हुनैन जब उनके पास पहुंचे तो देखा कि अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु दो लकड़ियों, कुएं पर जो दो लकड़ियां लगी होती हैं उनके दरमियान गुसल फरमा रहे। वह मुस्ततिरुन बिसौबिन, और उन्होंने एक कपड़ा वहां डाला हुआ है, कपड़े से आड़ की हुई है। फसल्लम तो अलैहि, अब्दुल्लाह इब्ने हुनैन कहते हैं कि मैंने अबू अय्यूब अंसारी को सलाम किया। फकाल मन हाजा, तो अबू अय्यूब अंसारी ने पूछा कि कौन साहब है जिन्होंने सलाम किया है, चूंकि वो आल में थे, पर्दे में थे। फकुल तो आना अब्दुल्लाह इब्न हुनैन, तो इन्होंने कहा कि मैं अब्दुल्लाह इब्न हुनैन हूं, अरसलनी इलैका अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, मुझे आपके पास अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने रवाना किया है, किस लिए, असअलुका, ताकि मैं आपसे सवाल कर सकूं, पूछ सकूं, कैफ काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यगसिलु रासहु वहुवा मुहरिमुन, हालत एहराम में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सर को किस तरीके से धोया करते थे, सर के बालों को, यह पूछने के लिए मैं आपके पास आया हूं। काला फवजा अबू अय्यूब यदहु अलस्सौब, अब्दुल्लाह इब्ने हुनैन कहते हैं कि अबू अय्यूब अंसारी ने अपना हाथ, जो कपड़ा उन्होंने पर्दा आड़ के लिए लगा रखा था उस पर अपना हाथ रखा, उसको नीचा किया थोड़ा सा। फताताहु, उस कपड़े को, उस पर्दे को थोड़ा सा नीचा किया, किस लिए, हत्ता बदाली रासू, ताकि उनका सर मुझे नजर आने लगे, इसलिए उन्होंने ऐसा किया। और उसके बाद कहा सुम्मा काला ले इंसान इन यसुब्बु अलैहि, तो जो शख्स उनके ऊपर पानी डाल रहा था गुसल के लिए उससे कहा उसबु, कि मेरे जिस्म पर, मेरे सर पर तुम पानी डालो। फसब्बा अला रासी, तो शख्स ने पानी डाल दिया उनके सर पर। सुम हर्रक रासहु बियदैहि, फिर अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला ने अपने दोनों हाथों के जरिए से अपने सर को हरकत दी, यानी बालों को हरकत दी। कैसे दी, उसकी तफसील आगे आ रही है।
فاقبل بهما وادبر, दोनों हाथों को आगे लाए उसके बाद पीछे ले गए, इस तरीके से अपने सर के बालों को उन्होंने हरकत दी। ثم قال هكذا رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفعل, और उसके बाद उन्होंने कहा कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी तरह से करते हुए देखा है। लिहाजा ये बात वाज़े हो गई कि हालत एहराम में अगर कोई शख्स गुस्ल करता है तो सर का धोना उसके लिए, सर के बालों को हरकत देना उसके लिए जायज और दुरुस्त है। क्यों जायज है? इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया है। आज लोग कह देते हैं कि इतने बड़े इमाम हैं दीन और शरीयत के, इतने बड़े आलिम हैं, उनसे कैसे गलती हो सकती है? आप सोचिए, मिसवर इब्ने मखरमा सहाबी रसूल है और उनको यह पता नहीं था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम की हालत में अपने सर को धोया है और सर के बालों को भी हरकत दी है। उनको यह बात मालूम नहीं थी। इसलिए यह बात हमारे जहन से निकल जानी चाहिए। यह सवाल बार बार लोग करते हैं और एतराज करते हैं कि इतने बड़े इमाम थे, इतने बड़े आलिम थे, उनसे कैसे गलती हो गई? अल्लाह के रसूल के अलावा इस उम्मत में कोई भी ऐसा नहीं है जिससे गलती ना हो सकती हो। आइए आगे देखते हैं रिवायत में आगे क्या है। उसके बाद आगे रिवायत के अल्फाज हैं, वज़ादा सुफियान इब्नु उयना फी रिवायतिही फरजातु इलैहिमा, अब्दुल्लाह इब्ने हुनैन कहते हैं कि मैं ये पैगाम लेकर दोनों के पास वापस आया। फअखबरतुहुमा, और अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास और मिसवर को, दोनों को मैंने खबर दी कि अबू अय्यूब अंसारी ने यह जवाब दिया है। फकाला अल मिसवर, तो मिसवर ने कहा, मिसवर जो ये मानने के लिए तैयार नहीं थे कि मुहरिम अपने सर को धो सकता है, वो इनकार कर रहे थे, लेकिन अल्लाह के रसूल की यह हदीस सुनने के बाद उन्होंने इब्ने अब्बास से कहा, ला उमारी का अबदन, अब मैं आपसे किसी भी दीनी मसाले में कोई इख्तिलाफ, कोई झगड़ा, कोई मुनाजरा, कोई बहस व मुबाहसा आपसे नहीं करूंगा। आपका इल्म दीन और शरीयत का मुझसे बहुत ज्यादा है, आपको इल्म है दीनी मसाइल का, मुझसे ज्यादा इल्म आपके पास है, इसलिए आइंदा मैं आपसे इस सिलसिले में कोई इख्तिलाफ नहीं करूंगा। आइए इस हादसे, इस वाकये पर कुछ उलमा ने तबसरा किया है, वो मैं आपको सुनाए देता हूं, इससे हमें क्या सबक हासिल होता है। पहला सबक और पहला दर्स, पहली नसीहत इस हादसे की क्या है कि अगर दीनी मसले में इख्तिलाफ हो जाए तो हमें यह इख्तिलाफ कैसे हल करना है, नस के जरिए से हमें यह इख्तिलाफ हल करना है, कुरान के जरिए से और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के जरिए से इस इख्तिलाफ को खत्म करना है। और कुरान ने हमें एक उसूल दिया है, और मैंने किसी मौके से बहुत तफसील से इस सिलसिले में गुफ्तगू की है। कुरान की मशहूर आयत है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम फइन तनाज़अतुम फी शयइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल, अगर किसी दीनी मसले में तुम्हारे दरमियान इख्तिलाफ हो जाए तो कुरान ने हमें एक जाब्ता दिया है, एक कानून दिया है, एक उसूल बतलाया है, क्या करना है, हमें यह देखना है कि किसकी बात कुरान और हदीस के मुआफिक है, जिसकी बात कुरान हदीस के मुआफिक है उस पर अमल करना है, और जिसकी बात कुरान हदीस के मुआफिक नहीं है उसको छोड़ देना है। एक तो ये बात मालूम है, दूसरी बात उलमा ने लिखा है, तर्कुल इज्तिहाद वल कियास इंद नस, कुरान की कोई आयत आ जाए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई सुन्नत, कोई हदीस आ जाए, ऐसी सूरत में इज्तिहाद को, राय को इंसान को छोड़ना होगा। यहां सहाबा ने अमल करके दिखाया, मिसवर की अपनी राय थी लेकिन अल्लाह के रसूल की सुन्नत मिलने के बाद
उन्होंने अपनी राय से, अपने इश्तियाज से रुजू फरमा लिया। दूसरी बात, तीसरी बात, बाज़ लोग कहते हैं कि जिस सहाबी की भी आप पैरवी कर ले जाए, इत्तबा कर ले जाए, आप हिदायत याफ्ता हैं दुनिया और आखिरत दोनों जहान के अंदर। लोग कहते हैं, और इस सिलसिले में एक हदीस जिक्र की जाती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत करते हुए कहा जाता है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया है, अस्हाबी कन्नुजूम, मेरे सहाबा सितारों की मानिंद है, बे अय्यहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम, जिस सहाबी के पीछे तुम चलोगे तुम्हें हिदायत मिल जाएगी। आपको मालूम होना चाहिए कि यह हदीस जिसकी निस्बत अल्लाह के रसूल की जानिब की जाती है, लोगों ने जो समझा है वो समझा हुआ सही और दुरुस्त नहीं है। इस हदीस का सही मतलब क्या है वो मैं यहां बयान कर दूं। मशहूर आलम दीन है इब्ने अब्दुल बर, कहते हैं अगर सहाबा के दरमियान किसी मसले में इख्तिलाफ होता है तो ऐसी सूरत में उसका हल क्या है, किसकी बात मानी जाएगी। लोग कह देते हैं ये सहाबी भी सही है, इनकी बात भी सही है, उनकी बात भी सही है, दोनों की बात सही है। क्या दोनों की बात सही हो सकती है? बाज दफा एक सहाबी एक चीज हराम है उसको कहता है हलाल है, दूसरा कहता है हराम है तो उसको हराम कहता है, ऐसे भी मसाइल है। लिहाजा दोनों की बात सही नहीं होगी, हमें यह देखना होगा कि किस सहाबी की बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक है और किसकी बात सुन्नत के या कुरान के मुताबिक नहीं है। जिसकी बात कुरान और हदीस के मुताबिक होगी उस पर अमल करेंगे, और जिस सहाबी की बात कुरान हदीस के मुताबिक नहीं है, मुआफिक नहीं है, हम उस पर अमल नहीं करेंगे। शरीयत ने हमें उसकी बात को मानने का पाबंद नहीं बनाया। अब हदीस का जवाब क्या देंगे, कहते हैं कि मेरे सहाबा सितारों की मानिंद है। मुख्तसर तौर पर आपसे कहा जाए, हाफिज इब्ने अब्दुलबर ने लिखा है इस हदीस का क्या मतलब है, कहते हैं इसका मकाम और इसकी सही जगह, सहाबा सितारों के मानिंद हैं उन चीजों में जो वो अल्लाह के रसूल से नकल करते हैं। कोई सहाबी भी अल्लाह के रसूल के ताल्लुक से झूठ नहीं बोल सकता है, उम्मत का इत्तेफाक है, सारे सहाबा आदिल है। कहा कि इस हदीस का मकाम अगर ये सही है तब, अव्वलन तो ये हदीस सही नहीं है, अगर इसको सही मान लिया जाए तो वो उमूर जो वो अल्लाह के रसूल से नकल कर रहे हैं, सहाबा उन सारे उमूर में क्या है, सितारों के मानिंद है। और उसके बाद कहते हैं कि कमा काल आहलुन नजर कल मुजनी, जैसा कि अहले इल्म ने यह बात कही है और उन अहले इल्म से एक शख्स का जिक्र भी किया है, कहते हैं कि कल मुजनी, मुजनी इमाम शाफई के खास शागिर्द हैं और मशहूर इमाम इमाम तहावी हनफी आलम दीन है, उनके मामू होते हैं ये, मुजनी ने ये बात कही है। क्यों कही है? लेन कुल्ल मिनहुम सिखतुन मामूनुन आदलुन, सारे साहबा साहबा में से हर एक काबिले एतमाद है, आदिल है, मामून है, और उसकी बात झूठ नहीं हो सकती जो वो अल्लाह के रसूल के ताल्लुक से बयान कर रहा है। लेकिन कहते हैं ला फिल इश्तिहाद वर राय, लेकिन सहाबी अपनी राय और अपने इश्तिहाद में सितारों की मानिंद नहीं है। यानी सहाबी अगर अपनी राय देता है, इश्तिहाद करता है, तो उसमें उसकी बात नहीं मानी जाएगी। क्यों? कहते हैं वइल्ला लकाला इब्न अब्बास लिल मिसवर, अगर ऐसी बात होती हर सहाबी की बात उसकी राय काबिले हुज्जत है दीन में, तो इब्ने अब्बास मिसवर से कहते कि मैं भी सितारा हूं तुम भी सितारे हो, मैं भी सितारों की मानिंद हूं तुम भी सितारे की मानिंद हो, इसमें तस्दीक करने की क्या जरूरत है कि मेरी बात सही है या तुम्हारी बात सही है। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, हम ये देखेंगे कि मिसवर की बात सही है या अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास की बात सही है। तस्दीक हुई अबू अय्यूब अंसारी के जरिए से, उन्होंने तस्दीक की कि किसकी बात सही है, जिसकी बात सही है उस पर अमल किया जाएगा। यह तो इस हदीस का मसला है, वाजे कर दिया
कि अगर सहाबा के दरमियान किसी दीनी मसले में इख्तिलाफ होता है तो ऐसी सूरत में उसी की बात हम मानेंगे जिसकी बात कुरान के मुताबिक हो और जिसकी बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो। और इस हदीस की जहां तक सनद की बात है कि यह हदीस सनद के एतबार से सही नहीं, इस हदीस की सनद में मतरूक रावी, कज्जाब रावी, जिन पर झूठ बोलने का इल्जाम है, ऐसे रावी इस हदीस की सनद में मौजूद है। इस हदीस को उलमा की बड़ी तादाद ने सनद के एतबार से ज़ईफ करार दिया है और मौजूदा जमाने के माजी करीब के हदीस के बहुत बड़े आलिम दीन है अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह, उनका नाम आते रहते हैं, उन्होंने इस हदीस को मौजू करार दिया है। अल्लाह के रसूल की जानिब उसकी निस्बत करना दुरुस्त नहीं है। यह तो सनद का मसला है और मतन के एतबार से भी यह हदीस दुरुस्त नहीं है, सही नहीं है। अगर उसी हालत में जो हालत इस हदीस के अल्फाज है उन्हीं को मान लिया जाए तो मतन के एतबार से भी यह हदीस सही नहीं है। और इसकी उलमा ने कई मिसालें बयान की है, मैं बस मुख्तसर तौर से एक मिसाल बयान करता हूं। अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रिवायत की है, कहते हैं किसी मौके से बारिश हुई और उस बारिश में आसमान से ओले गिरे और अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु मशहूर साहबी है, रोजे की हालत में थे, फजअला याकुलु मिन्हु, लिहाजा वो खाने लगे उठाकर। उनसे उन पर एतराज किया गया, कहा गया कि आप तो रोजे से हैं और ये ओले खा रहे हैं, आपका तो रोजा टूट जाएगा। फकाल इन्नमा हाजा बरकतुन, कहा कि ये तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बरकत है। और भी इसकी सनद सही है, इमाम अहमद ने इसको रिवायत किया है और भी मुहद्दिसीन ने इसकी इस वाकये की सनद को सही करार दिया है। ये सहाबी का इज्तिहाद है। उम्मत का इजमा है कि बर्फ खाने से, ओला खाने से रोजा टूट जाएगा। इजमा है इस बात पर इस उम्मत के उलमा का कि अगर कोई शख्स रोजे की हालत में बर्फ खा ले या ओला खा ले तो ऐसी सूरत में उसका रोजा टूट जाएगा। लेकिन सहाबी का इज्तिहाद कि नहीं टूटेगा, तो आप बतलाइए किस पर अमल करेंगे। अगर हर सहाबी की बात, उसकी राय, उसका इज्तिहाद दुरुस्त और सही है तो ऐसी सूरत में आप बर्फ खाते रहिए, ओले खाते रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो यह मसला था कि आप ये तसव्वुर न करें और यह बात जहन से निकाल दें कि जिस सहाबी के भी पीछे आप दीन के ताल्लुक से उसका दामन पकड़ लें और आपको हिदायत मिल जाएगी, ये बात न तो सनद के एतबार से सही है न मतन के एतबार से सही है। सही क्या है? सही यह है कि जिस सहाबी की बात कुरान के मुताबिक होगी, जिसकी हदीस के मुताबिक होगी, उसकी बात मानी जाएगी। और जो अइमे मुस्तहिदीन है उन्होंने सबने इसी तरह की बात कही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको अल्लाह के रसूल की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और अगर हमारे दरमियान दीनी मसाइल में इख्तिलाफात हैं, और ये कोई नई बात नहीं है, अपने उन इख्तिलाफात को कुरान हदीस की रोशनी में हल करने की, खत्म करने की अल्लाह ताला में तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد برادران الاسلام जैसा कि इससे पहले भी आपसे कहा जाता रहा है कि मस्जिद में आए तो मास्क लगाकर आए और दो लोगों के दरमियान कुछ फासला रहे, इसकी बार बार तलकीन की जाती है।
اور کچھ موقع ایسے بھی آتے ہیں کہ حکومت کی طرف سے بھی اگر اجتماعات کا اندیشہ ہوتا ہے، خدشہ ہوتا ہے، اس سلسلے میں سختی ہوتی ہے، اور شریعت بھی ہماری اس سے منع نہیں کرتی ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر اپنائیں کرونا وائرس سے بچنے کے لیے، ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں کہ اللہ رب العزت اس خطرناک بیماری سے سارے انسانوں کو راحت اور چھٹکارا اور نجات عطا فرمائے، لیکن احتیاطی تدابیر ضرور اپنائیں۔ اور دوسری گزارش یہ ہے کہ آج چونکہ 10 محرم ہے، حکومت کو اندیشہ ہے کہ لوگ کافی تعداد میں اکٹھے ہو سکتے ہیں، بھیڑ ہو سکتی ہے، اور جو گائیڈ لائن ہے حکومت کی اس کی خلاف ورزی ہو سکتی ہے، اس لیے آپ سے گزارش ہے نماز کے بعد آپ ایک ساتھ نہ نکلیں، گیٹ پر لوگ موجود ہیں، آپ کی بھیڑ کو دیکھیں گے لوگ، اس لیے گزارش ہے کہ تھوڑے تھوڑے کر کے لوگ نکلیں تاکہ بہت زیادہ بھیڑ نظر نہ آئے، آرام سے جائیں، تھوڑے تھوڑے کر کے جائیں تاکہ کوئی ایسی بات نہ ہو جائے جس کی وجہ سے کوئی اور مسئلہ کھڑا ہو جائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری مشکلات کو آسان فرمائے۔